आप लोग इस वीडियो को देखिए। सिलचर का रेलवे स्टेशन का अंदर में फैन भी नहीं दिया है। देखिए रात को कैसे सो रहा है आदमी, कितना मच्छर है आज का टाइम में। देखते रहिए क्योंकि प्लेटफॉर्म में भी उठने नहीं देता है। देखिए आप लोग, देखिए कैसे सो रहा है, कितना परेशानी से सो रहा है। रात को ऐसे रहना पड़ रहा है क्योंकि अगरतला में, गुवाहाटी में हर कोई जगह अलग अलग एरिया का रेलवे स्टेशन पे जाओ फैन भी है, सोने के लिए जगह भी देता है, प्लेटफॉर्म पे भी जगह देता है। क्योंकि यहाँ पे तो कोई जिस चीज़ के लिए भी बात करने जाता हो तो गालियाँ खानी पड़ती है पुलिस लोगों से। कितना घटिया जगह है ये सिलचर रेलवे स्टेशन। कितना परेशानी से रह रहा है लोगों को, पैसेंजर लोगों को सोने के लिए भी जगह नहीं है यहाँ पे। देखिए कैसे मच्छर मार रहा है, कैसे रह रहा है लोग। देखिए पुलिस लोग भी कितना घटिया कर रहा है।